नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू आवर चैनल। आज हम बात करने वाले हैं एक कॉमन प्रॉब्लम के बारे में, कोल्ड एंड कॉफ। ये प्रॉब्लम हर सीजन में किसी ना किसी को हो ही जाती है, लेकिन सबसे बड़ा सवाल कौन सी मेडिसिन सबसे इफेक्टिव है। सो लेट्स अंडरस्टैंड इट इन डिटेल, कॉजेज, मेडिसिन और प्रिकॉशंस के साथ। कोल्ड और कॉफ बेसिकली वायरल इन्फेक्शन के वजह से होता है, मोस्टली राइनोवायरस, इन्फ्लुएंजा या सीजनल फ्लू के कारण। इसमें सिम्टम्स होते हैं नक बैंड होना, ब्लॉक्ड नोज, गला खराश, थ्रोट इरिटेशन, खांसी, छींक और हल्की बुखार। ये यूजुअली 5-7 दिन तक रहता है, लेकिन अगर सही केयर और मेडिसिन ली जाए तो रिकवरी फास्ट होती है। अब बात करते हैं ओवर द काउंटर OTC मेडिसिन की, जो आप बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के ले सकते हो। पैरासिटामोल, क्रोचिन, कल्पॉल, फीवर और बॉडी पेन के लिए बेस्ट। डोज 500 मिलीग्राम एवरी 6 आवर्स इफ नीडेड। एंटीहिस्टामिन्स, सिटिरिजीन, लेवोथिरिजीन। स्नीजिंग और रनी नोज के लिए इफेक्टिव। यूज करते वक्त नींद आ सकती है, सो अवॉइड ड्राइविंग। कॉफ सिरप्स, ड्राई कॉफ, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन बेस्ड लाइक बेनाड्रिल डी, कोरेक्स डी। वेट कॉफ, एम्ब्रोक्सोल प्लस guaifenesin syrup like Ascoril, Grilling-2s. Decongestant tablets, nasal sprays, Otrivin nasal drops, Xylometazoline से nasal blockage relief मिलता है। बट रिमेंबर, 3 दिन से ज्यादा यूज ना करें, वरना डिपेंडेंसी हो सकती है। अगर आप नेचुरल ट्रीटमेंट प्रेफर करते हैं तो कुछ घर के नुस्खे भी काफी इफेक्टिव होते हैं। स्टीम इनहेलेशन नोज और थ्रोट के इन्फेक्शन को कम करता है। जिंजर तुलसी हनी मिक्सचर थ्रोट सूद करता है और इम्यूनिटी बढ़ाता है। वार्म वाटर विद सॉल्ट गागल सोर थ्रोट में रिलीफ देता है। हल्दी मिल्क नाइट में लेने से इन्फेक्शन कंट्रोल होता है। अगर आपको ये सिम्टम्स दिखें तो तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए। बुखार 100 के से ज्यादा हो और 3 दिन तक रहे, ग्रीन और येलो म्यूकस विद चेस्ट पेन, ब्रीदिंग डिफिकल्टी, परसिस्टेंट कॉफ मोर देन 10 डेज। हमेशा हाथ साफ रखें और मास्क यूज करें। इम्यूनिटी स्ट्रांग बनाएं। विटामिन सी रिच फ्रूट्स खाएं। ठंडे ड्रिंक्स और डस्ट से दूर रहें। प्रॉपर स्लीप लें और स्ट्रेस कम करें। तो दोस्तों, अब आपको पता चल गया होगा कोल्ड और कॉफ के लिए कौन सी मेडिसिन बेस्ट है और कैसे अपना ख्याल रखें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। See you in the next video. Stay healthy, stay safe.